Hello everyone, in this video I explain the worksheet number 8 backside page. Okay, already the first front page I already explained. Question number 1, write the smallest 3 digit number that can be formed using the digits 208. Means here the digits is given 208. From this digits we make the smallest 3 digit number. Okay, so first of all we write here smallest 3 digit number is equals to, now for making the smallest number we have to find out first the smallest number here. Now you know that the 0 is the smallest number, but I already explained we are not write 0 at a hundreds place. So we should write down the next smallest number, it is a 2. So we should write down on a 100 place 2, tens place 0 and 8 is on a ones place. Using this given digits we make the number 208. Now the next one question, write the largest even number that can be formed using the digits 5, 4, 6. Means here the given digits is 5, 4, 6. Using these digits we make the largest even number. Okay, now I already explained you even number means your ones place should be 2, 4, 6, 8 or 0. Okay, so now here first of all we write down largest even number is equals to, now here largest means which number from this given digits is the large, is the big. Okay, 5, 4 and 6 is the, in this number 6 are is the bigger number. So we write the 6 on a 100 place. That after 5 is the next one largest number. So we should write down on the tens place 5. And the last one is the 4. We should write down 4 on a ones place. Now students, here it is, it makes a directly even number, but sometimes it happens aisa ho sakta hai ki kai baar aapko yahan pe 3 diya to 3 aap yahan nahi likh sakte, kyun? Kyunki wo odd ho jayega, hai na? To aapko 3 ko yahan likhna padega aur 4 ko yahan likhna padega. Yahan 4 hai isliye, varna koi aur bhi agar even digits hota to aapko isi tarah se number form karna hai. Means आपका ones place 2, 4, 6, 8 और 0 होना चाहिए. Understand? According this video you should fill your worksheet and as well as your workbook also. Because in this worksheet I give the questions according your workbook only. Okay? I change the numbers and you should solve yourself after this video. What is the difference in the place values of 7 and 4 in a 743? Means place values of 7 and 4. Means we need to write down the first 7 and 4 place values and then after difference. Now I already explained you in the second grade the answer of the subtraction is called a डिफरेंस. मतलब हम जो सब्ट्रैक्शन करते हैं उसके आंसर्स को डिफरेंस कहते हैं. So now we should first write down the place values. Okay. So here I give this some space. So you should write down from upside. Place value of 7 is equals to, 7 is on a which place? It is on a 100 place. So we should write down the place value of 7 is a 700. That after place value of 4. Place value of 4. Now in the given number, 4 is on a which place? Tens place. So what is the place value of 4 here? It is a 40. Okay. Now the difference means 700 minus 400 we do. Sorry, 40. Okay. So here in the downside, after downside line, you should write down difference is equals to difference is equals to 700 minus 40. Okay, now here you know very well, here
यू नो वेरी वेल वी स्टार्ट अवर सब्ट्रैक्शन फर्स्ट फ्रॉम वंस प्लेस. ओके, तो 0 माइनस 0, 0, टेंस प्लेस 0 माइनस 4. नाउ 0 इज द स्मॉलर, तो वी कांट डू द सब्ट्रैक्शन डायरेक्टली 0 माइनस 4. तो वी शुड बोरो फ्रॉम द 7. वी इफ द 7 गिव्स द 10, इट विल बिकम 6. तो इट इज अ 6 एंड 10 माइनस 4, इट बिकम्स अगेन 6. तो इट इज अ 660. मीन्स द डिफरेंस इन द प्लेस वैल्यू ऑफ 7 एंड 4 इज द 660. स्टूडेंट्स, आपको सेम इसी तरह से आपका वर्कबुक का भी क्वेश्चन इसी तरह से आपकी वर्कबुक में सॉल्व करना है. ओके, हाउ मेनी टेंस आर देयर इन 6430. अब देखो, आप लोगों को तो मैंने सिर्फ 1000 तक पढ़ाया है, पर आपकी जो वर्कबुक है उसमें इस तरह का भी नंबर है जिसमें 4 डिजिट्स यूज किए हैं, मतलब 1000 से बियॉन्ड नंबर्स यूज हुए हैं. ओके, अब उसमें हमें टेंस करना है. ओके, तो यहाँ पे टेंस प्लेस जो है वो 3 है, पर आगे हमें जो 100 और 1000 प्लेस दिया है उसका क्या? अब सबसे पहले टेंस में कितने जीरो होते हैं 10 में? 10. तो वो 10 आपको यहां दिया है ना, है ना? तो हम यहां पे क्या करेंगे, वो जो जीरो है वो हम 10 के लिए कंसीडर कर देंगे. तो हमारा इसका आंसर आएगा 643 टेंस. ओके, ये जो जीरो एक था उसका मैंने क्या लिख दिया यहां पे, टेंस लिख दिया. ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन. हाउ मेनी हंड्रेड्स आर देयर इन 6680. अब आप बोलोगे मैडम 100 के 2 जीरो तो यहां है नहीं, अब तो ये गड़बड़ हो गई है ना. हियर 6680. ओके, तो नाउ हियर द प्लेस वैल्यू, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल हियर 6 इज ऑन अ 100 प्लेस. तो यू नो वेरी वेल 600 मीन्स ऑन अ टेंस एंड वंस प्लेस वी शुड कीप द जीरो. तो आई राइट डाउन द फर्स्ट नंबर एज इट इज, एंड देन आफ्टर आई राइट डाउन 6000 ऑन अ 1000 प्लेस एज इट इज, ऑन अ 100 प्लेस एज इट इज, एंड देट आफ्टर वंस एंड टेंस प्लेस आई कीप द जीरो एंड प्लस 80. ओके, लाइक एक्सपांडेड फॉर्म इट इज. ओके, नाउ दैट आफ्टर हाउ मेनी हियर हंड्रेड्स, हंड्रेड्स के 2 जीरो के आगे कौन सा नंबर है, 66. मतलब यहां पे आपके कितने हंड्रेड्स हुए इस नंबर में, 66 हंड्रेड्स हुए. अंडरस्टैंड, 66 हंड्रेड्स इन अ गिवन नंबर, मतलब 6680. If you want to write down here also, you can write down 643 tens in a 6430. Okay? This way you should fill your worksheet and workbook both. आपकी workbook में इस तरह के questions है. Okay. Now the next one question is, a list of 10 highest run scores in an international cricket match series is given below. मतलब यहाँ पे आपको जो players है उन्होंने जितने रन्स किए हैं इंटरनेशनल क्रिकेट मैच में, वो आपको यहाँ पे स्कोर्स दिए हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स के आंसर्स लिखने हैं. चलो हम आगे यहाँ पे ब्लैंक्स में पढ़ती हूँ. रोहित मिस्ड हिज सेंचुरी बाय ब्लैंक रन्स, मतलब रोहित ने अपनी सेंचुरी कितने रन से मिस कर दी. अब हमें पहले यहाँ पे रोहित ढूंढना है, तो रोहित ये रहा, रोहित के कितने रन है, 99. अब आपको पता है सेंचुरी मीन्स 100, सेंचुरी मीन्स 100. ओके, अब 99 तो ऑलरेडी हो चुके हैं, तो कितने रन बाकी रहे उसके, सिर्फ 1. ओके, कितने बाकी रहे उसके, सिर्फ 1. नाउ ब्लैंक, सेकेंड वन ब्लैंक, ब्लैंक एंड ब्लैंक स्कोर्ड ऑलमोस्ट इक्वल रन, एकदम इक्वल है, सेम है, किसके ऐसे है. ओके, तो हम यहाँ पे पहले देखेंगे सारे नंबर्स, और जो एक दूसरे से आगे पीछे आते हो वैसे नंबर्स जो होंगे वो ऑलमोस्ट इक्वल रन्स कहलाएंगे. यहाँ पे है 128, 101, 99, 162, 152, 178, 105, 141, then 112 and 127. अब यहाँ पे आपको क्या लगता है इन दोनों के बीच में
जो भी नाम है ये आपके अंदर आपकी वर्कबुक में सेम ऐसा है, ओके तो आपको ध्यान रखना है सेम आपका इसी तरह से आंसर आएंगे। यहाँ पे कौन से ऐसे नंबर है जिसका 100 और 10th प्लेस सेम है, सिर्फ उसके 1th प्लेस में एक नंबर का फर्क है, एक नंबर का डिफरेंस है। यहाँ पे देखो 1 to 12 मींस हियर 110th प्लेस यहाँ पे है सेम, सेम यहाँ भी है, और जो 1th प्लेस यहाँ 8 है और यहाँ पे 1th प्लेस 7 है, तो दोनों के बीच में सिर्फ एक नंबर का फासला है ना। तो यहाँ पे नाम आएगा अरुण एंड विकास, तो वी राइट डाउन हियर अरुण एंड विकास, अंडरस्टैंड। आपको सेम इसी तरह से आपकी वर्कशीट एंड वर्कबुक दोनों फिल करने हैं। थर्ड ब्लैंक, ब्लैंक स्कोर्ड 1 more than a century, कौन ऐसा प्लेयर है जिसका स्कोर सेंचुरी से सिर्फ एक रन ज्यादा है, सिर्फ एक। अब सेंचुरी मतलब 100 प्लस 1 तो 101, तो किसके रन 101 है, शिखर के, तो वी राइट डाउन हियर शिखर, ओके। स्पेलिंग मिस्टेक आपको स्पेलिंग यहां से देख लेना है, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। द हाइएस्ट स्कोर इन द मैच वॉज ब्लैंक, मतलब किसके सबसे ज्यादा रन है, ओके और नाम नहीं लिखना है, कौन सा नंबर सबसे बड़ा है। तो यहां पे आप देखोगे कि 100 प्लेस तो सबका सेम है, सिर्फ यहाँ पे 99 है, वो तो कम हो गया क्योंकि 2 digit का नंबर है। अब उसका 10th प्लेस देखो, यहाँ पे 2, 0, 6, 5, 7, 0, 4, 1, 2, इन सब में सबसे बड़ा कौन है, 7, मतलब 178 रन हाईएस्ट स्कोर है, तो वी राइट डाउन हियर 178, ओके। नेक्स्ट, ब्लैंक एंड ब्लैंक हैव अ डिफरेंस ऑफ 1 run बिटवीन देम, कौन ऐसे दो प्लेयर है जिसके स्कोर के बीच में सिर्फ 1 run का फासला है, सिर्फ 1 run कम पड़ रहा है, अगेन अरुण एंड विकास, तो वी राइट डाउन हियर स्पेलिंग अरुण एंड विकास, ओके। द नेक्स्ट वन, ब्लैंक स्कोर्ड 2 runs more than 1.5 century. Now I already explain you in the textbook same type of blanks is given. 1 century means 100 and half century means 50. So it is a 150. Okay, usse bhi 2 runs more. Matlab 152. Kiske run 152 hai? Hari ke. So we have to write down here Hari. Okay. Now I hope you understand this backside page of the worksheet number 8, and I hope you should feel your worksheet and workbook both. Thank you.